मैम थोड़ा राइट साइड में, चल बुरा लगा सर। मैम लुक यार मेरा कैमरा राइट राइट में रहे। वेट वेट वेट, अरे वेट कौन बोला? वेट मैम थोड़ा, अरे रुकना मैम, तेरा हो गया ठीक है ना। अरे यार दिस कलेक्शन दैट वी आर डूइंग इज ऑल वाइट। ब्रांड का नाम है स्टार्च, और हम लोग ने स्टार्च इसलिए रखा क्योंकि हम दोनों के लिए स्टार्च और वाइट शर्ट्स बहुत ईजी वेयर, हम लोग बहुत सब जगह पहन सकते हैं। एंड वी जस्ट लव वाइट शर्ट्स एंड बींग फैशन फॉरवर्ड, वी वॉन्ट टू क्रिएट समथिंग फॉर द मॉडर्न वुमेन टूडे, बिकॉज आई डोंट थिंक यू कैन हैव एन enough white shirts in your closet, and Starch is your one-stop shop for it. Yeah, so for us, white shirt is just like a basic staple, it's too done. We wanted to make a fashion statement. We want white shirt to be something more than just the basic daily wear that you wear. I want the white shirt to be something more formal, something that you can dress it up or down. What was the our love for white shirts and our love for just the contemporary new handcrafted silhouettes that we wanted to come up with. उन्होंने ऑलरेडी हमारे पास से काफ़ी सारे चीज़ें ली है, वो लोग आप देखेंगे काफ़ी सारे स्टार्च में आएंगे। सब लोग डिफरेंट खुद का सिलेक्शन किया है, वाइट में क्रॉप्स है, किसी ने एलैबोरेटेड एग्जैजरेटेड स्लीव्स वाले शर्ट्स लिए हैं। मैनी पीपल हैव लव्ड द कलेक्शन एंड द रिस्पॉन्स दैट वीव गॉट इवन बिफोर द लॉन्च हैज़ बीन अमेजिंग। बहुत लोगों ने हम लोग को सपोर्ट किया है इंस्टाग्राम पे, सोशल मीडिया पे, सब लोग ने बोला कि वो ज़रूर आना चाहते हैं और ज़रूर उन लोग को ये कपड़े पहनने हैं उनके प्रमोशंस के लिए। सो यू विल डेफिनेटली सी मैनी सेलिब्रिटीज़ इन स्टार्च इन द फ्यूचर। हाँ, तो हम लोग अभी हमारा जो कलेक्शन है हम लोग अभी डिज़ाइन वन में होने वाले हैं अक्टूबर में, एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू अ लिटिल न्यूअर कलेक्शन देन। एंड फ्यूचर में अभी फ़िलहाल खाली वाइट ही है, लेकिन फ्यूचर में शायद हम लोग जो हॉट कुचोर का ट्रेंड कलर जो निकलता है साल में एक बार, हम लोग वो कलर लेके कैप्सूल कलेक्शन बनाने की कोशिश करने वाले हैं। लेकिन दिस इज़ ऑल फॉर द फ्यूचर, अभी के लिए वी आर स्टिकिंग टू वाइट एंड इट्स फॉर द लव ऑफ वाइट। ऑल्सो बिकॉज वाइट बेसिकली वी आर डूइंग वाइट बिकॉज इट डजंट, देयर इज नो सीजन फॉर वाइट, यू कैन वेयर इट इन एनी सीजन थ्रू आउट द ईयर, दैट्स व्हाई वी वांट टू स्टिक टू वाइट। दिन हो या रात, वाइट इज वाइट। इनकॉर्पोरेटेड बट मे बी लेट ऑन। It's not related to a season. It's all, we can wear it in the day, night, season. Doesn't matter if it's autumn, winter, summer. White is white. It's a collection for everyone. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Ma'am, are you all of your white? Yeah. Wait. 2 seconds. Ma'am, right. Thank you.
I think this was really the need of the hour, and I think a lot of girls will relate to me because hum sabhi ko, I think there is no better combination than just a really nice white shirt with blue denims. It's a classic and I think it never goes wrong. And I don't think there was any designer who was only focusing on that. And I think Anushka and Ushma have really, I think are like godsend, because this is something I think will do really well because it's just so basic and so amazing. I love white, it's my favorite color. I love white, so I was just really happy when I heard it. So like I said, for me, most of the times I like to keep it casual and very effortless. And that's why I love the whole combination of a white shirt, a crisp white shirt with blue denims. Okay, so jis tarike se aapne kaha ki aapke trend ko sabhi follow karte hain, aisa kaun hai jiske trend ko follow karte? Well, I don't really follow one person as such. Like I said ki mujhe jis bhi cheez mein main comfortable feel karti hu, and mostly I feel comfortable when I'm you know, just feeling comfortable and it's effortless. Yes, my profession demands for me to wear sometimes outfits which are very elaborate and they look beautiful, but I always prefer to be comfy. Sona ji, Pulton ka trailer aa chuka hai. Ji. Aap bataiye ki aap kitne excited hain Pulton. I'm very excited. I think it's a war films jo hain wo India mein bahut hi kam ban rahi hain, and JP sir is obviously the king of war films. So I'm just really fortunate to be a part of this film, and bahut sare levels par I'm very proud because I'm also a Rajput myself, and ye jo 1967 ki jo battle thi, for some reason it was not really spoken much about, and yahan par hum apni film ke zariye iski baat kar rahe hain. I'm a Rajput myself. Jo 1962 ki battle hui thi usme two Rajput battalions were wiped off, and me being a Rajput, that's something that really hurts me, and it really makes me sad. So in whatever little way that I'm a part of this movie, it's like my payback to my Rajput brothers. Yeah. Well, my message is of course a very, very happy Independence Day, and I think sometimes we don't realize the value of the freedom that we have in this country, and we take it for granted, and we are always complaining about a lot of things. But I travel a lot and I go to many countries, and so I think we just don't realize the importance of the freedom that we get in this country. It's a secular nation, and we should really stop laughing there. We should really be happy. Grace Kelly, yes, from Bollywood. I think Kangana is really, really cool. Yeah. Few seconds. जी
वेल आई थिंक अनुष्का जो भी करती हैं वो पूरा दिल खोल के करती हैं, बहुत स्टाइलिश खुद भी हैं और हम लोग को भी अच्छे अच्छे कपड़े पहनने को मिल रहे हैं. सो वाइट थीम आई थिंक इट्स वेरी प्योर, इट्स वेरी रियल एंड आई थिंक होल पूरी ब्रांडिंग बहुत अच्छे से करी है एंड मैं काफ़ी दिन से फॉलो कर रही हूँ उस आई मीन जब ब्रांड बन रहा था एंड वाज बीइंग पुट टुगेदर एंड आई थिंक वाइट इज़ इटर्नल एंड वाइट सबके ऊपर अच्छा लगता है एंड वाइट एक ऐसा कलर है जो सभी पहनते हैं. आई मीन मैं बहुत कॉटन मलमल वाइट कपड़े पहनती हूँ और खुद भी मेरा ब्रांड है जो अब आ रहा है वो भी वाइट से काफ़ी रिलेटेड है. मैं अनुष्का का लेबल ही स्टार्च पहनी हूँ एंड आई थिंक बहुत ही डिफरेंट सी शर्ट है. जब उन्होंने मुझे भेजी तो मुझे थोड़ा डर लगा कि ये मैं वैसे ही ब्रॉड हूँ, आई थिंक और बड़ी लगूंगी, बट एक्चुअली इट्स कम आउट क्वाइट नाइस एंड वेरी एक्साइटेड टू टेक सो मेनी मोर फोटोज एंड बी हियर. थैंक यू. यू नो व्हाट, आई थिंक जिस चीज़ में आप जैसा आपका मूड हो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, दैट इज़ योर स्टाइल. आई मीन देयर इज नो पर्टिकुलर स्टाइल. बस अभी आपको मैसेज मिलने ही वाली है, 10-12 दिन बचे. आई थिंक एवरीबडी हैज़ देयर ओन पर्सनैलिटी एंड देयर सो मेनी ऑफ देम आई फॉलो एंड आई लव. सो आई थिंक फॉर मी बींग स्टाइलिश इज़ विद इन यू एंड हाउ यू ट्रीट पीपल, सो दैट्स मोर स्टाइलिश फॉर मी. क्या सुनना चाहेंगे? ओ सोने सोने पटोले लखा ए तक दिया रहंदिया अखा मैं की दसा अपनी वे ए चन कर राह तरीफा हो मेरे हुस्न दे कोने. You want to dance with me, Vera? I think everybody should sing with me. Start. Okay. I think today I'm going to take a video and put on social media. Everyone singing my song. Sab gaenge aur main isko. Start. ओ सोने सोने पटोले लखा. गाइस कितना शर्माते हैं, सीरियसली. चलो अभी सब ये करेंगे. हाँ सब सपोर्ट करेंगे आपको. हाँ क्योंकि हमें ओके बेबी डॉल में सोने थी. एवरीबॉडी 1 2 3 हो बेबी हो बेबी. सब शर्माइए मत, तेज गाइए. हो बेबी डॉल में सोने दी. शर्म नहीं आती इन लड़कों को.
जी सी वाइट इज़ माई फेवरेट कलर एंड जब अनुष्का ने मुझे बताया शी सारी दिस लेबल स्टार्च विद वाइट इन इट आई वॉज वेरी एक्साइटेड बिकॉज आई थिंक वाइट इज़ वेरी वर्सेटाइल इट मेक्स यू लुक गुड क्लासी प्योर जब भी डाउट में हो तो वाइट पहनो लोग ब्लैक बोलते हैं पर मुझे लगता है वाइट अब ट्रेंड एज सच तो मैं नहीं फॉलो करती हूँ आई नो सब लोग ऐसा ही बोलते हैं लेकिन एक्चुअली आई वेयर व्हाट आई एम कंफर्टेबल इन एंड माय स्टाइल इज़ वेरी कैजुअल एंड वेरी कंफर्टेबल इफ़ आई एम नॉट कंफर्टेबल आई विल नॉट लुक गुड सो आई थिंक यही एक ट्रेंड है जो सबको फॉलो करना चाहिए कि आप कंफर्टेबल हो तो अच्छे दिखोगे आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल कलेक्शन मैंने कुछ पीसेज देखे हैं और बाकी मैं अभी ऊपर जाके देखूंगी बट आई थिंक वाइट के साथ आप कितना कुछ कर सकते हो और उन्होंने किया भी है सो यू कैन वेयर वाइट टू फॉर्मल लाइक दिस टॉप अभी मैंने शॉर्ट्स के साथ पहना है मैं जीन्स के साथ पहन के एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग में भी जा सकती हूँ सो आई थिंक दैट्स द एक्साइटिंग थिंग अबाउट वाइट फैशन आईकॉन इन बॉलीवुड आई थिंक मलाइका अरोरा खान इज़ रियली हॉट एंड आई थिंक शी रियली वर्क्स इट वेर एवर शी गोज शी जस्ट लुक्स टू गुड सो आई थिंक मल्ला माई फिल्म जलेबी इज़ रिलीजिंग ऑन द 12th ऑफ अक्टूबर एंड आई विल अनाउंस अ न्यू फिल्म वेरी सून जलेबी मेरा फेवरेट है और अब तो मेरा बहुत ही फेवरेट हो चुका है थैंक यू Starch. So it's my best friend's brand and I'm really excited. I love white shirts and I've always been a fan of simplicity and just being casual and comfortable and I think that's what the brand stands for elegance, for class and yeah. Tell us something what you're wearing. Tell us something what you're wearing. What I'm wearing? I'm wearing a white shirt going along with the theme. And yeah, I love white shirts and denim, so I think that's what I'm wearing today. Fashion guru and trends, pata nahi. I think you should be comfortable in what you're wearing. You should be confident, and I think that's only a trend in itself. And any fashion icon you follow? Like fashion icon. From Bollywood. From Bollywood. They're all good. Ourselves. No. I think everybody is doing a great job in their own space and I think everybody has a stylist now, everybody has their own style, so not one particular person, but I think everybody's doing a good job. उसके बारे में क्या कहूँ I had lots of fun during the shoot of the song. I love Badshah, I'm a big fan. And I got to work with Remo sir again. So yeah, it was fun. बहुत जल्द, बहुत जल्द. जी, जी, जी. Of course, अगर the script is right and I'm interested, then of course, why not? I love Sacred Games. I think it is a fabulous show. I watched it in one night. सारे episodes मैंने देख लिए and I thought Nawaz sir and Saif sir were fabulous. So yeah, I think it's a great platform, it's a great medium. I love love stories as well. So, to the viewers, a very, very happy Independence Day. I think this year we should focus on bettering ourselves.
and what does independence really mean to you, focus on that. Focus on just being yourself, being a good citizen, being honest and being a kind person. I think that's what's important. Thank you. Yep, okay. अनुष्का मेरी बहुत खास दोस्त है और शी इज़ अ वेरी टैलेंटेड गर्ल. वो जो भी करती है, वेदर इट्स प्रोडक्शन, वेदर इट्स ज्वेलरी, वेदर इट्स फैशन एंड अ क्लोथिंग लेबल, शी इज आउटस्टैंडिंग एंड अ परफेक्शनिस्ट एट ऑल ऑफ इट. एंड आई पर्सनली लव वाइट. माई मेरे कबर में भी ज़्यादा से आ गई है हमारी अनुष्का जी. सो व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट योर न्यू क्लोथिंग लाइन? न्यू क्लोथिंग लाइन, सी शी इज बोर्न इट सो ब्यूटीफुली. कितनी अच्छी तरह से इसने स्टाइल किया है आज. वी आर ऑल डूइंग स्टाइल. हाँ, क्या कम ओ यू कम इन द सेंट. ओके, आपका क्या क्वेश्चन था? सॉरी, तो मेरे लिए ये था कि इसके बारे में, वाइट के बारे में क्या कहना चाहूँगी. बेसिकली हम लोग ने सब जो आइकॉनिक वाइट शर्ट्स होते हैं ना, उसको मॉडर्नाइज ट्विस्ट देके वापस ला रहे हैं. ये बहुत पुरानी चीज़ है. वाइट शर्ट्स एक क्लासिक होता है जो सबके पास होनी चाहिए. एक ना एक चीज़ वाइट में हमेशा सबके पास होती है, एसेंशियल है. तो हम लोग ने वाइट को इतना बढ़ावा दिया कि उसको मॉडर्नाइज किया है, कंटेम्प्रेरी किया है. अलग स्टाइल्स भी है, जैसे हम तीनों ने अलग पहना हुआ है, डिफरेंट यू नो स्टाइल ऑफ वेयरिंग वाइट. And like I said, in my closet as well, it's, white dominates it. So I'm happy that I have more options now, and it's not just the white ganji or a white shirt. I have the off shoulder and so many interesting styles. And total kitne? My trends follow nahi karte. Style statement. Jo bhi mujhe acha lagta hai, that I feel comfortable in, and yeah, that just makes me feel happy and comfortable. And totally kitne white collection hai? बहुत है एक्चुअली, बहुत बहुत है. और मैं बहुत खुश हूँ कि अनुष्का ने वाइट ही शुरू किया है, बिकॉज आई थिंक यू कैन नेवर हैव इनफ वाइट्स इन योर क्लोज़ेट. इट्स समथिंग विच इज़ अ क्लासिक एंड विल ऑलवेज, इट्स एवरग्रीन, इट विल बी विद यू फॉरएवर. सो हाँ जी, गुड न्यूज़ के बारे में तो आपको पता है, हम लोग एंड ऑफ द ईयर शुरू करेंगे शूट करना. एंड ऑफकोर्स यू ऑल नो दिस, आई एम वेरी एक्साइटेड टू स्टार्ट द फिल्म. थैंक यू. थैंक यू.